मित्रों नमस्कार। मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल, निरामय आयुर्वेदिक हॉस्पिटल, सूरत, गुजरात, इंडिया से। ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, बिलीव और नॉट, मानो या ना मानो, आज मैं कृष्ण तुलसी के बारे में आपसे नॉलेज शेयर करूंगा। इस कंडीशन में आज की जो सिचुएशन है उसमें फीवर विथ शिवरिंग, उसके पत्ते लेना है कृष्ण तुलसी के, हाफ कप ऑफ जूस बनाना है और उसके अंदर पीपर, लेंडी पीपर डाल करके, थोड़ा सा शहद डाल करके पीना है। 3, 4, 5 दिन में आप ठीक हो जाएंगे। दूसरा प्रयोग, पैरों में जब भी जलन हो, लोअर लेग में पेनफुल मिस्चुरेशन एंड पेन ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुएशन, मासिक के दौरान, मेनार्क के दौरान पेन होना, तो इसके कृष्ण तुलसी के बीज लेना है, बीज का पाउडर बनाना है और वो पाउडर हाफ चम्मच सुबह, हाफ चम्मच शाम पानी से लेना है। डेफिनेटली आपको फायदा हो जाएगा, पेशेंट को फायदा हो जाएगा। जब भी वुंड होता है, वो वुंड अनहील वुंड में कन्वर्ट हुए, उससे पहले तुलसी के लीव्स की पेस्ट बनाकर से उससे ड्रेसिंग करना चाहिए, वुंड हील हो जाएगा। सबसे बढ़िया रोल उपयोग नाइट ब्लाइंडनेस, उसके लीव्स का जूस बनाना है और वो जूस को अच्छी तरह से छानना है, छान करके वो ड्रॉप्स उसके 2-2, 4-4 बूंद आँख में लंबे अरसे तक डालने से नाइट ब्लाइंडनेस में आपको फ़ायदा हो जाता है। और मैं वापस बताता हूँ, इस कंडीशन में कफ जब भी हुए तो उसके लीव्स का, पत्ते का पाउडर बनाना, जूस बनाना है और जूस के साथ थोड़ा सा अरदूसी या तो हल्दी डाल करके शहद के साथ आपको सुबह शाम 3 से 4 दिन तक लेने से कफ ठीक हो जाता है। तो मैंने आपको बताया है कृष्ण तुलसी के बारे में। दिस इज ट्रेडिशनल आयुर्वेदा, बिलीव और नॉट। अच्छी तरह